हेलो बच्चों, कैसे हो। आज हम सीखेंगे कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स यानी निर्माण वाहनों के नाम इंग्लिश और हिंदी में। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। ये है बच्चों क्रेन। क्रेन क्रेन को हिंदी में क्रेन ही कहते हैं। क्रेन क्रेन यानी कि क्रेन। नेक्स्ट बच्चों एक्सकवेटर। एक्सकवेटर एक्सकवेटर को हिंदी में खुदाई की यंत्र कहते हैं। खुदाई की यंत्र एक्सकवेटर यानी कि खुदाई की यंत्र। नेक्स्ट है फोर्कलिफ्ट। फोर्कलिफ्ट फोर्कलिफ्ट को हिंदी में सामान उठाने वाली गाड़ी कहते हैं। सामान उठाने वाले गाड़ी फोर्कलिफ्ट यानी कि सामान उठाने वाले गाड़ी। नेक्स्ट है बच्चों बुलडोज़र। बुलडोज़र बुलडोज़र को हिंदी में धक्का गाड़ी कहते हैं। धक्का गाड़ी बुलडोज़र यानी कि धक्का गाड़ी। नेक्स्ट है बच्चों ट्रक। ट्रक ट्रक को हिंदी में ट्रक ही कहते हैं। ट्रक ट्रक यानी कि ट्रक। नेक्स्ट है क्रेन ट्रक। क्रेन ट्रक क्रेन ट्रक को हिंदी में क्रेन ट्रक ही कहते हैं। क्रेन ट्रक क्रेन ट्रक यानी कि क्रेन ट्रक। नेक्स्ट है ट्रैक्टर। ट्रैक्टर इसे हिंदी में ट्रैक्टर कहते हैं। ट्रैक्टर ट्रैक्टर यानी कि ट्रैक्टर। नेक्स्ट बच्चों डंप ट्रक। डंप ट्रक डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक ही कहते हैं। डंप ट्रक डंप ट्रक यानी कि डंप ट्रक। नेक्स्ट है कंक्रीट मिक्सचर मशीन। कंक्रीट मिक्सचर मशीन यानी कि कंक्रीट मिक्सचर मशीन। कंक्रीट मिक्सर मशीन यानी कि कंक्रीट मिक्सर मशीन। नेक्स्ट है फ्यूल ट्रक। फ्यूल ट्रक यानी कि ईंधन ट्रक। फ्यूल ट्रक को हिंदी में ईंधन की ट्रक कहते हैं। ईंधन ट्रक।